अरे बाबा ये क्या है? अरे बाबा मुझे तो लगता है आज मेरा किस्मत चमकने वाला है। अरे बाप रे, मेरी चंपा इससे कहाँ ले जा रही है? पता नहीं क्यों मेरा हर सामान चुरा लेती हो। अरे मेरी चंपा, तुम मेरे साथ ऐसा क्यों करती हो? अरे बाबा मेरी चंपा ये फालतू चीजें क्या लेकर आई है? अरे बाप रे, मुझे तो लगता है मुझे यहाँ से भागना पड़ेगा, क्योंकि ये मेरी चंपा मेरे ऊपर कोल्ड ड्रिंक डालने की कोशिश कर रही है। अरे बाबा मेरी चंपा ने मुझे कहाँ फंसा दिया? अरे बाप रे, इसने तो मुझे फ्रिज में रख दिया। अरे दोस्तों, अभी मेरे वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना।